जब भी हम अपनी उंगलियों को ऐसे चटकाते हैं तो ये क्रैकलिंग साउंड आता कहाँ से है? ये कोई हड्डियों का आवाज नहीं बल्कि हड्डियों के बीच मौजूद हवा की आवाज है। एक्चुअली हमारे हड्डियों के बीच में साइनोवियल फ्लूइड होता है जो ठीक इंजन ऑयल की तरह काम करता है और इसी फ्लूइड में गैस बबल्स भी फॉर्म होते हैं। एंड जब भी हम अपने जॉइंट्स को चटकाते हैं तो ये बबल्स फूटता है और ये क्रैकलिंग साउंड प्रोड्यूस होता है। इन बबल्स को फिर से फॉर्म होने में करीब 25 मिनट का समय लगता है। इसलिए अगर हम तुरंत करने की कोशिश करें तो ये साउंड नहीं होता। आपको लगता होगा कि ऐसे चटकाने से बॉडी रिलैक्स होता है, लेकिन ये सिर्फ साइकोलॉजिकली होता है, फिजिकली ऐसा कोई रिलीफ नहीं मिलता। क्या आपको भी इसका आदत है?